यूके दे विच मसदे लोको यूके दे विच मसदे लोको मंगो सारे दुआवा पतना वाले रहन सलामत मामा अल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारी तरफ से सब को अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी खैरियत से हैं। अल्लाह ताला के फजल से, अल्लाह ताला का करम है। अल्लाह ताला से दुआ है कि आप जहाँ भी रहें खुश रहें, आबाद रहें। अल्लाह ताला आपकी हर जायज़ तमन्ना ख्वाहिशें पूरी करे, आमीन सुम आमीन। इसी दुआ के साथ आज का वीडियो कुछ इस तरह का है कि आज फिर अली को छुट्टी थी, हफ्ते में एक बार छुट्टी होती है, तो मैंने सोचा कि सारा घर का राशन जो है वो ख़त्म हो चुका है, तो क्यों ना हम आज राशन ले आएँ। क्योंकि मेरा देवर जो अल्ताफ़ हुसैन आया हुआ था हमारे घर में, मौसम भी काफ़ी अच्छा था, तो मैंने सोचा कि अनस को इसके पास छोड़कर हम जल्दी से जो शॉपिंग है वो कर लेते हैं। तो घर में हांडी वगैरह भी बनानी थी, खाने के लिए कुछ नहीं था। तो जो बुज़ुर्ग हैं मेरे ससुर, वो कहते थे कि आज गोश्त बनाना है, तो इंशाल्लाह वो मैं गोश्त लेने के लिए, शॉपिंग करने के लिए, घर की शॉपिंग करने के लिए जाऊंगी। तो इंशाल्लाह जो भी होगा। ये भी अनस जो है ये अभी चाचू के साथ खेल रहा है, तो साथ में ये मेरा उसकी फूफो का छोटा बेटा है वो भी है। तो मौसम आज काफ़ी अच्छा, साथ सर्दी भी बहुत है लेकिन अच्छा मौसम है। The thing is that it was pop in the other. Yeah. The bone. And is Ali? Daddy, Yeah, plus you have to play with level 3 sports. Football and I had it there where being a good sport wasn't there. हाँ जी, क्या गल है? हाँ? अनस, अनस अली, डैड, अबू जी, डैड, डैड, सके क्योंकि तो अभी सौदा लेके हम घर वापस आए हैं। ये देखें मगरिब का टाइम हो चुका है, काफ़ी अंधेरा हो चुका है। मगरिब की नमाज हो चुकी है, तो अभी मैं जाके नमाज अदा करूंगी, इसके बाद कुकिंग शुरू करूंगी, तो वो भी आप लोगों के साथ इंशाल्लाह शेयर करेंगे। आंटी गुजालस Initially, my baby having chips. Back putty. Go you here, Sabu. Look at the chili. Too much chili on this. Chips. Burgers. Ouch. ये सारा सौदा लेके आए हैं, कुछ अजदा से और कुछ अल हलाल से। ऑल फुल
For you, your blue drink as well. Yeah, just put them in there. बाहर से खाना लेकर आए थे, बर्गर खाए थे आफ्टरनून को। तो अभी इधर शॉपिंग वगैरह सारी संभाल ली है। तो ये अभी हम शाम के खाने की तैयारी करूँगी। मटन जो आप पता नहीं उर्दू में कहते हैं, तो हम गोश्त कहते हैं। मीट बना रही हूँ लैम का। तो इंशाल्लाह वो मैं आपके साथ थोड़ी सी वीडियो जो है वो शेयर करूँगी। तो यहाँ अभी मैंने प्याज डाला है, यहाँ लहसुन और अदरक का पेस्ट बनाऊँगी, तो फिर इसमें डालूँगी। तो प्लीज़ इफ़ यू डू लाइक द वीडियो, share, like and comment. Thank you. Subscribe our channel Anusali UK. अभी ये मैंने अदरक और लहसुन जो है पीस लिया है। I'm just be going to adding this into the meat. Bismillahirrahmanirrahim. Hi guys, I've added all the spices in there. मिर्चें वगैरह, टमाटर, जो भी जितना भी है मैंने सब कुछ डाल दिया है। तो अभी इसमें ढक्कन दूंगी। तो इसके बाद जब ये मीट टेंडर होगा, गल जाएगा, तो फिर इसको भून के मैं उतार लूँगी। ये हमारा तरीका देसी स्टाइल गोश्त बनाने का, पाकिस्तानी स्टाइल। ये देखिए मेरा गोश्त स्नेडी डोल। अभी मैं रोटियां बनाऊंगी, बन चुका है करीबन। देखिए माशाल्लाह से वेरी टेस्टी। अभी डूंगे में सालन डाला है। ये we having a bonfire। ये देखिए आग लगाई हुई है। आज इधर 5 नवंबर है। 5 नवंबर को वो जितना कचरा वगैरह रबिश होता है वो हम जला देते हैं इधर। तो गार्डन से थोड़ा बहुत जो इकट्ठा हुआ था, we just burning that now। Careful because it's raining। वो देखें चांद, stars, beautiful view माशाल्लाह। अली दिखाई नहीं दे रहे किधर गए हैं। देखें पेट्रोल डाल रहे हैं इधर। अली careful। Mama, careful। Oh, same है भैया।
दादा पूरे घर का सामान जला दिया है। देखो ऐसे आग लगता है। आपको कौन ऐसे डर रहा था? ये देखो आग लगा हुआ, कौन कह रहा है कुछ? इधर भी तो धुआं नहीं, धुआं नहीं, ये क्या है? धुआं ऊपर जा रहा है क्या? कौन सा किसी के मुंह में जा रहा है? देखो ऐसे। अभी ये भी लकड़ें रहती है, ये सारी जलानी है। अभी ये सारी जलानी है। ये देखा है ना, सब लकड़ दियार जल रहा है, कचरा मचरा सब खत्म। देखो आग लगा, इसको बोलते हैं आग। वाह चौधरी साहब।